यहाँ बताइएगा। हेलो दोस्तों, कैसे हैं? अभी बिहार ASI स्टेनो का एग्ज़ाम कंप्लीट हुआ है। फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम शुरू होने के बाद ख़त्म हो चुका है और यहाँ पे जानेंगे हम प्रक्रिया की कैसे अंदर का प्रोसेस था। और एक क्वेश्चन जो कि RT-PCR का निकल के आ रहा था कि RT-PCR जो लोग नहीं लेके आए थे उनका एंट्री मिला या नहीं मिला। हम कुछ स्टूडेंट से जानेंगे कि अंदर में कैसा व्यवस्था था। तो आप एग्ज़ाम देने गए थे, आप आइए। क्या नाम हुआ आपका? मेरा नाम विवेक कुमार कहाँ हुआ। से? हम नवादा जिला से हैं। नवादा जिला से। अंदर में RT-PCR के कारण एंट्री मिल रहा था क्या? जी, हम तो RT-PCR टेस्ट का रिपोर्ट हम ले गए थे, लेकिन कुछ लड़कों को लास्ट में एंट्री मिल गया। जी जिनके पास एंट्री, नहीं था। हाँ एंट्री मिल गया सब। अंदर का कैसा प्रोसेस था, पहले क्या हुआ? प्रोसेस पहले तो मतलब हर जगह चेक हुआ 4-5 बार। उसके बाद फोटो लिया गया? हाँ फोटो 2-4 बार लिया गया। अच्छा, उसके बाद बायोमेट्रिक था? बायोमेट्रिक नहीं था सर। बायोमेट्रिक नहीं था। और स्टेनो में डेमो दिया गया आपको? हाँ स्टेनो में डेमो वही 10-15-20 सेकेंड सुनने का। लायक था या फिर से सही किया गया? फिर से सही किया गया। पहले पहले सुनने बार में लायक नहीं नहीं था, दूसरा बार सुनने लायक था। उसके बाद दूसरे बार आपने सुन के उसको फिर कंप्लेन के द्वारा उसको ठीक करवाया। तो ठीक। कितना मिनट का स्टेनो था इस बार? 5 मिनट का स्टेनो था। और टाइपिंग के लिए कितना समय मिला? ट्रांसक्रिप्शन के लिए वही 20 मिनट का 20 मिनट मिला। टाइमिंग और था। उसके बाद इंग्लिश टाइपिंग भी हुआ क्या? जी, और पहले हिंदी टाइपिंग 10 मिनट हुआ, जी। मतलब ट्रांसक्रिप्शन जो कर लिए। 20 मिनट वाला ट्रांसक्रिप्शन उसके बाद हाँ उसके बाद 10 मिनट का हिंदी टाइपिंग, हिंदी टाइपिंग। कुछ देर रेस्ट करने के लिए दिया गया। उसके बाद फिर 10 मिनट का हिंदी टाइपिंग, इंग्लिश टाइपिंग हुआ। इंग्लिश टाइपिंग हुआ। तो कितना आप हिंदी स्टेनो में कितना कंप्लीट किए? हिंदी स्टेनो में तो सर हम पूरा मतलब कि कंप्लीट कर दिए हैं। जी। और ट्रांसक्रिप्शन पूरा हम कर दिए। एरर परसेंटेज क्या था, मतलब कितना परसेंटेज आप एरर कर सकते थे? एरर परसेंटेज तो अब 5%। तो हाँ 5%। हाँ टाइपिंग में 5%, स्टेनो में 10%। ऐसा दिया गया था। जी जी। और आप ये बताइए कि जो अंदर का प्रक्रिया था उसमें कोविड प्रोटोकॉल का पूरा पालन किया गया था? हाँ पालन तो ठीक ठाक था, जी। मतलब मिला जुला के ठीक था। कीबोर्ड कैसा मिला? कीबोर्ड बहुत अच्छा था, एसर का कीबोर्ड था। एसर का हाँ, कीबोर्ड जी। था। और आप ये बताइएगा कि अंदर में जो किस टॉपिक पे आपको डिक्टेशन लिया गया? डिक्टेशन सर गर्मी के मौसम गर्मी के मौसम से संबंधित। संबंधित था। जी, कुछ ऐसा वर्ड सब जो आपको ध्यान में हो? सूर्य, गर्मी। हाँ सूर्य गर्मी यही सब मौसम। था। मौसम मतलब ठीक था, मीडियम वर्ड अच्छा था। तो आपको कुल मिला के उम्मीद है कि इस बार सिलेक्शन हो हो जाएगा? सकता है, ठीक है, चलिए। काहे कि हम एक और स्टूडेंट से मिलते हैं और उनके बारे में जानते हैं कि कैसा उनका रहा एग्ज़ाम। आपका कैसा गया एग्ज़ाम? एग्ज़ाम तो ठीक ही गया और लेकिन कुछ सर मुझे शिकायत यहाँ हाँ पे? नहीं, सबसे ज़रूरी बात ये करना था कि एग्ज़ाम में यहाँ पे बैग रखने का फैसिलिटी मौजूद नहीं था। जी। उसके लिए अलग से 20-20 रुपया पर बैग चार्ज किया गया। वो इंस्टीट्यूट के द्वारा यहाँ? हाँ इंस्टीट्यूट के द्वारा, जो कि बहुत ज़्यादा था। हम इतना एग्ज़ाम कहीं कहीं दिए, कहीं पैसा नहीं लिया जाता, व्यवस्था किया जाता बैग रखने का। जैसे पाटलिपुत्रा वगैरह में कहीं कोई, मतलब पैसा पाटलिपुत्र नहीं बिहार लिया के जाता बाहर है। भी कहीं भी कोई पैसा नहीं लिया जाता। यहाँ लेकिन बैग इस रहने सेंटर पे 20-20 रुपया लिया गया। स्टूडेंट इतना कैसे कैसे मैनेज करके पैसा देता है, बारिश के वो मौसम भी बारिश में 20 रुपया। वहाँ भी 20 रुपया लेने के बाद भी इतना भीड़ था, आदमी 20-20 मिनट इंतजार कर रहा है बैग जमा करने के लिए, बैग लेने के लिए। हाँ उसके कारण परेशानी, उसके बारे में सोचना चाहिए कि आगे से ये दिक्कत ना हो। और बाकी ओवरऑल और टाइपिंग वाइपिंग वो सब सही था, उस समय कोई इश्यू नहीं था। अच्छा, और आपका स्टेनो पूरा कंप्लीट? हाँ स्टेनो पूरा कंप्लीट था। कीबोर्ड वगैरह में कीबोर्ड वगैरह वो सब कोई दिक्कत नहीं था। साउंड बायोमेट्रिक वगैरह? हाँ बायोमेट्रिक तो नहीं हुआ, फोटो लिया गया 2-3 जगह। हाँ कोई तरह का इशू निकल? कोई इशू नहीं। पंखा वगैरह चल रहा था या नहीं, वो स्टेनो के तय पंखा बंद कर दिया गया स्टेनो था। के समय में पंखा बंद कर दिया गया था। एसी वगैरह प्रॉपर चल रहा था? हाँ एसी वगैरह। आपका भी हो गया है? तो कैसा गया आपका एग्जाम? अच्छा गया है, मेरिट लिस्ट पर प्रभाव पड़ेगा। स्टेनो अच्छा यदि हल्का लिखा क्या है। नाम हुआ आपका? मेरा नाम सिकंदर कुमार हुआ। सिकंदर, कहाँ से हैं? हम नालंदा से हैं। नालंदा से? हाँ, नालंदा से स्टेनो तैयारी आपका करते। पूरा कंप्लीट हो गया? हाँ कंप्लीट हो गया। ठीक है। और अंदर में कोई तरह का दिक्कत? RT-PCR टेस्ट आप करवाए थे? हाँ करवाए थे। और वो जमा? वो यहीं पर गेट पर चेक कर कोई लेता तरह है। का फिर अंदर सेंटर में प्रॉब्लम? कोई नहीं प्रॉब्लम आ रहा था, कीबोर्ड में था, उसका फॉन्ट चेंज था तो उसको अच्छा, सुधारा गया। तो कौन सा फॉन्ट में आप दे रहे थे? कुर्ती देव था। अच्छा, यहाँ पे हम अपने दर्शकों को बता दें कि कुर्ती देव और मंगल मंगल इंस्क्रिप्ट दे रहा था दोनों ऑप्शन। फॉन्ट अवेलेबल था हिंदी के लिए।
चाहिए, तो आप लोगों को डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। और इंग्लिश में कैसा आपका टाइपिंग रहा? इंग्लिश अच्छा था, 3 मिनट पहले मार के फिर से मिला बैक लिया। स्पेस काम कर रहा बैक था? स्पेस फुल्ली था। बैक और बिहार एसएससी के स्टेनो में देखा गया और जनरल टाइपिंग में भी कि वर्ड हाईलाइट होके आ रहा था। नहीं इसमें वर्ड हाईलाइट नहीं ठीक था। है, इधर पता चल रहा था रेड ग्रीन नहीं ऐसा कुछ हो नहीं, रहा इसका था। कुछ नहीं पता ऐसा चल रहा कुछ था। नहीं हो कुछ रहा नहीं था। ठीक है, आप बताइएगा आपका कैसा गया? मेरा भी बहुत अच्छा गया। क्या नाम हुआ आपका? मेरा नाम प्रेम प्रकाश मौर्य। प्रेम प्रकाश मौर्य। कहाँ से आए आप? हम लोग भी नालंदा से, और कितना दिनों से प्रैक्टिस कर रहे हैं? मतलब वही 3-4 साल से कर रहे हैं। 3-4 साल से कर रहे हैं। इससे पहले कभी हाँ, बिहार बिहार एसएससी का दिए थे, फिर इसी का 2018 में वैकेंसी निकला तो उसमें दिए थे। उसमें दिए थे, उसमें फाइनल तो सिलेक्शन फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाया चलिए था। कोई बात नहीं, ये पूरा हाँ, ये बहुत अच्छा गया एग्जाम। तो इस बार सिलेक्शन पक्का। हाँ। चलिए बधाई हो एडवांस में। और आप लोगों को भी धन्यवाद। इस तरीके का वीडियो इसी चैनल पे मिलते रहेगा।